इमरान डीजे आज अपना ये सारा प्रोग्राम अपने कैमरे की आते समारे जी। मेरा पुत्र आकाश साहब बड़ा टाइम कम है, इस तरह नहीं काम चलना क्योंकि टाइम अवाम बड़ी बड़ी दूरों चकवाल झेलम और पूरा फुटवार आज इस मकाम पे इकट्ठा जी। आज इंडिया के खिलाफ भी पाकिस्तान की हरियाणा इनिंग्स और 2 नंबर कौड़ी के खिलाफ भी आज मैदान सजा के दसे जी राजा आफ्ताब और राजा बुरहान निसार ने। क्या बात है जी। आज दुआ वाला तारीफ है मेरा पुत्र आकाश। हाथ लगा रवैती अंदाज कौड़ी का बने। क्या बात है जी। लगा मारे और राजा इफ्तिखार आप पूछने से बिल्कुल करीब आकाश टुरिया टुरिया और टुरिया जी।